फिटकरी का पुरानी खांसी में कोई इलाज है तो बताओ। क्यों नहीं, बदलते मौसम के साथ जो है सूखी खांसी होना बहुत ही आम बात है। तो आपको करना क्या है, एक गिलास गुनगुना पानी लेना है, उसमें जो है थोड़ा सा शहद डालना है और 2 चुटकी जो है फिटकरी का पाउडर डालना है। इसे जो है आपने सुबह और शाम जो है सेवन करना है। इससे जो है आपकी खांसी बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों, ऐसे ही हेल्दी टिप्स देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।